घर की हवा भी कभी कभी मूड ऑफ कर देती है, लेकिन ओब्लिवियन का ये छोटा सा गैजेट पूरा माहौल बदल देता है। इस ओब्लिवियन ऑटोमेटिक एयर फ्रेशनर ह्यूमिडिफायर को इस्तेमाल करने के बाद कमरा पहले से ज्यादा फ्रेश और आरामदायक महसूस होने लगा। यह हवा में नमी बनाए रखने के साथ साथ हल्की सी खुशबू भी फैलाता है, जिससे पूरा कमरा फ्रेश लगने लगता है। इसकी LED लाइट रात में शानदार माहौल बनाती है और नाइट लैंप का भी काम करती है। सबसे अच्छी बात, यह बिल्कुल शांत चलता है, इसलिए काम या नींद में कोई परेशानी नहीं होती। USB से चलने की वजह से इसे घर, ऑफिस या कार में भी आसानी से इस्तेमाल किया जा सकता है। ऑटो शट ऑफ फीचर इसे और सुरक्षित बनाता है। अब घर में मेहमान आए तो हवा भी कहती है वेलकम। अगर आप अपने कमरे को फ्रेश, स्टाइलिश और रिलैक्सिंग बनाना चाहते हैं तो ओब्लिवियन का यह प्रोडक्ट जरूर ट्राई करें।